नमस्कार दोस्तों, इंग्लिश टाइपिंग क्लास के डे 4 में आपका स्वागत है। डे 3 की जो टाइपिंग क्लास थी उसमें मैंने आपको मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर से प्रैक्टिस करने को कहा था। तो प्रैक्टिस जो है वो इस तरह से थी। लेफ्ट इंडेक्स फिंगर से शुरू करना था, FGRT। फिर राइट इंडेक्स फिंगर से JHUY। ठीक है। सेकेंड प्रैक्टिस मिडिल फिंगर की थी, DEED और KIIK। तो ये दो प्रैक्टिस मैंने आपसे करने को कहा था। आज की क्लास में हम इन दो फिंगर्स का ही यूज करके वर्ड्स बनाने की कोशिश करेंगे। हालांकि बॉटम रो को हम आज नहीं इंक्लूड करेंगे, सिर्फ होम रो और टॉप रो की जो कीज इन दो फिंगर्स से कवर होती है उनसे वर्ड्स बनाने की कोशिश करेंगे। तो होम रो पोजीशन में आ जाए। अब हमें सिर्फ इन 4 फिंगर्स का यूज करके वर्ड्स बनाने हैं। ये फिंगर्स किन किन कीज को कवर करते हैं? लेफ्ट इंडेक्स फिंगर करता है FGRT, राइट इंडेक्स फिंगर JHUY, लेफ्ट मिडिल फिंगर D और E, और राइट मिडिल फिंगर K और I। अब सबसे पहले जो वर्ड्स हम बनाएंगे उनकी शुरुआत हमें लेफ्ट इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर से करनी है। तो चलिए F से शुरू करते हैं। FIRE, फायर। स्पेस FREE, फ्री। स्पेस FEET, फीट। स्पेस FEED, feed। स्पेस FUTURE, future। DID, did। DIG, dig। DUDE, dude। DIFFER, differ। EGG, egg। EDGE, edge। RED, red। REFER, refer। REFREE, referee। REFERD, referred। RETIRE, retired। RIFT, rift। RIDE, ride। RIDER, rider। GET, get। GUT, gut। GIFT, gift। GHEE, ghee। GUIDE, guide। GREEK, Greek। TIE, tie। THUG, thug। TIGER, tiger। TRUTH, truth। अब इन वर्ड्स को आपको कम से कम 10 बार प्रैक्टिस करना है, यानी वर्ड्स की इस पूरी लाइन को 10 बार टाइप करें। और इस बात का ध्यान रखें कि आपको कीबोर्ड में नहीं देखना है, हमें मसल मेमोरी डेवलप करनी है जो हमें लॉन्ग टर्म में बेनिफिट करेगी। आपकी फिंगर्स को ये आइडिया लगने दीजिए कि अगर वो मूव होंगी तो कौन सी की प्रेस करेंगी। मैं हमेशा कहता हूं भले ही स्लो टाइप कीजिए लेकिन सही की प्रेस कीजिए। मिस्टेक्स हो सकती हैं लेकिन ज़्यादा मिस्टेक्स तभी होंगी
जब आप की प्रेस करने में जल्दीबाजी दिखाएंगे। जल्दीबाजी दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, डेली प्रैक्टिस कीजिए, धीरे धीरे स्पीड भी बेहतर हो जाएगी। अब हमने राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर से वर्ड्स बनाने शुरू करने हैं। तो चलिए जे से शुरू करते हैं। जे ई टी जेट स्पेस जे यू जी जग स्पेस जे यू डी जी ई जज स्पेस के आई टी किट स्पेस के आई डी किड स्पेस के आई टी ई काइट स्पेस के आई टी टी वाई किटी स्पेस ई टी इट स्पेस ई एफ इफ स्पेस यू आर जी ई अर्ज स्पेस एच ई ही स्पेस एच आई डी ई हाइड स्पेस एच आई आर ई हायर स्पेस एच आई जी एच हाई स्पेस एच यू आर आर वाई हरी स्पेस वाई ई एच ये स्पेस वाई ई टी येट स्पेस। चाहे तो इसमें आप और वर्ड्स भी जोड़ सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि वो वर्ड्स सिर्फ इन 4 फिंगर्स से ही बनने चाहिए। तो इस लाइन को भी आपको कम से कम 10 बार टाइप करना है। और याद रखिए, बिना कीबोर्ड में देखे टाइप करें। जब आप दोनों लाइंस को 10-10 बार टाइप कर लें, फिर आपको इन दोनों लाइंस को एक साथ कम से कम 5 बार टाइप करना है। तो ये आपकी डे 4 की प्रैक्टिस है। आपने इंग्लिश का वो फेमस कोट जरूर सुना होगा कि प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, और टच टाइपिंग के संदर्भ में ये बात एकदम फिट बैठती है। द मोर यू प्रैक्टिस द बेटर यू गेट। तो चलिए, डे 4 की क्लास में इतना ही। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए गुड बाय।